हेलो, अस्सलाम वालेकुम। अभी भी जो है वो बारिश हो रही है और कंटिन्यू हो रही है रात से। रात को जो था वो लाइटिंग थंडरस्टॉर्म था हैवी, और एक्सट्रीमली उसमें विंड थी। 92 से 100 किलोमीटर पर आवर की स्पीड की विंड थी वो, जिसमें काफ़ी ह्यूज डेवस्टेशन हुई है। काफ़ी जो है चीज़ें गिर गई, तबाही हुई है अच्छी खासी। लेकिन मौसम जो है वो बहुत ज़बरदस्त हुआ हुआ है इस वक्त। बहुत खूबसूरत वेदर हुआ हुआ है इस वक्त, माशाल्लाह। दिस इज़ क्लाउड, द रेनी क्लाउड, रेन बैंड्स।